Hi, welcome guys, welcome to our channel again. I hope you are liking my video. If you like, click on the subscribe button and press the bell icon in order to get all the notifications regarding IELTS exam. Guys, today we are going to share some tips and tricks regarding IELTS reading. Fill in the blanks, one word, two word blanks only. So without any wait, let's get started. First tip is that first of all you have to read the question before the paragraph. Like first see the heading, means here it is the meaning child play likha hua, means paragraph mein jahan bhi children ke plays ke bare mein baat ki hogi wahan se starting hogi iski. So as it is the first question, so it will be started in the first paragraph. First paragraph में इसका answer होना चाहिए that क्योंकि IELTS reading में main point note करना, IELTS reading में answers हमेशा consecutive ही होते हैं. So let's start reading by reading the paragraph. Like brick by brick, 6-year-old Alice is building the kingdom. Imaginary fairy tales, turtles and fire breathing dragon, wicked witches, gallon heroes, she creating the enchanting word. Although she is not aware of it, this fantasy is helping to take the first step toward the capacity of creativity so that it will have the important repercussions in their life. So what is the question? Question means building a magical kingdom may help develop. मैजिकल किंगडम डेवलप करने में कौन बिल्ड करने में कौन सी चीज़ जो डेवलप होगी. फर्स्ट ऑफ ऑल नोट दैट ये वन वर्ड है, सो यू हैव टू फाइंड द वन एक्यूरेट वर्ड, नॉट टू और थ्री वर्ड्स. एक्यूरेट वर्ड होना चाहिए. सो मैजिकल किंगडम बिल्ड करने पर क्या चीज़ डेवलप होती है. So here it is written that first step toward the her capacity for creativity. Here it is the answer. Like fantasy is helping her to first step toward her creativity. This fantasy, if ये fantasy उसको help करी है first step, ठीक है, for creativity improve करने के लिए. So answer will be क्रिएटिविटी डेवलप करने के लिए ये यूज़ होगी. सेकंड है बोर्ड गेम इन्वॉल्व डैश एंड टर्न टेक. बोर्ड गेम में क्या क्या होता है, एक तो टर्न टेकिंग होता है, टर्न कैसे आएगी दूसरे स्टूडेंट की, दूसरे प्लेयर की, और क्या होगा. लेट्स रीड आउट हेयर दैट लाइक हेयर इट इज. Minute later lies abundant the kingdom favor and playing the younger brother and teachers she practicing and the emotions and thought the later on the settle on the children. When they tire this and settle down with board game, जब ये इससे थक जाते हैं और बोर्ड गेम के साथ सेटल होते हैं, शी इज़ लर्निंग अबाउट नीड टू फॉलो द रूल्स. ठीक है, वो क्या सीख रही होती है, फॉलो द रूल्स. एंड यहाँ भी उन्होंने बनाया गेम बेड इन्वॉल्व डैश एंड टर्निंग टर्न टेकिंग. ठीक है, टर्न तो टेक होती है, देखो उन्होंने बोला है टेक द टर्न विद द पार्टनर, ये चीज़ ऑलरेडी गिवन है. सो एंड के पहले वाला वर्ड जो है वो क्या है, रूल्स, उनको रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे. सो हेयर इट विल बी रूल्स, ऊपर वाले में हमने फिल नहीं किया, रूल्स आएगा ऊपर वाला जो क्रिएटिविटी आएगा. नेक्स्ट लेट्स मूव टू फर्दर वन, रिसेंट चेंजेस इन इफेक्टिव. चेंजेस की बारे में बात की होगी, पॉपुलेशन ऑफ डैश हैव ग्रोन. पॉपुलेशन किसकी ग्रोन हुई है, जहाँ कहीं भी चेंजेस के बारे में बात की होगी उसके ये वहाँ पर हम फाइंड आउट करेंगे. ठीक है,
she's learning play in the variety of the achievement, says Whitesburg UK, and the facility of UK developed an initial Cambridge Union provide the adults and successful important of convenient. देखो, वी लिव इन ए चेंजिंग टाइम वाइड ब्रेड एंड माइंड इन माइंडफुल ऑफ वर्ल्ड वाइड डिक्लाइन इन प्ले पॉइंटिंग दैट ओवर हाफ ऑफ पीपल इन वर्ल्ड नाउ लिव इन द सिटीज. यहाँ बात की हुई है हाफ ऑफ द पीपल इन द वर्ल्ड लिव इन द सिटी मीन्स वर्ल्ड के आधे लोग सिटीज में रह रहे हैं अब. सो इसका मीनिंग हुआ कि सिटीज़ की पॉपुलेशन जो है वो बढ़ रही है. पॉपुलेशन ऑफ सिटीज़ यहाँ आएगा सिटीज़ हैव ग्रोन. ठीक है. नेक्स्ट वन इज़ अपॉर्चुनिटी टू फ्री प्ले आर लिमिटेड. फ्री प्ले की अपॉर्चुनिटी लिमिटेड है ड्यू टू फियर ऑफ. कौन सी पहला कौन सा फियर है कि अपॉर्चुनिटी लिमिटेड है. फर्स्ट वन इज लेट्स चेक आउट. I experience almost my every day of my childhood becoming increasing scarce. Scarce का मीनिंग होता है जहाँ पैराफ्रेज किया हुआ है हमने दैट लिमिटेड होता है. स्कैर्स का मीनिंग फियर होता है. फियर यहाँ फियर की बात हो रही है. ही से दैट आउटडोर गेम क्रिटिकली प्रिकॉशन रिस्क ऑल टू डू विद ट्रैफिक. किसके साथ रिस्क होगा? ट्रैफिक के साथ. सो आंसर विल बी हेयर ट्रैफिक. फियर ऑफ ट्रैफिक. सेकेंड कौन सा फियर है लेट्स चेक आउट. एज वेल एज द पेरेंट्स इंक्रीज द विश टू प्रोटेक्ट चिल्ड्रन फ्रॉम बीइंग विक्टिम ऑफ क्राइम. क्राइम के विक्टिम होने से डर लगता है पेरेंट्स को. सो सेकेंड रिस्क इज क्राइम. सो आंसर विल बी क्राइम. एंड थर्ड उन्होंने बोला है इंक्रीज डैश इन द स्कूल. स्कूल में थर्ड अपॉर्चुनिटी लिमिटेड क्यों हुई है थर्ड में कि स्कूल में क्या इंक्रीज हुआ है. बाय द एम्फेसाइज ऑन अर्लियर इज बेटर विच लीडिंग टू ग्रेटर कॉम्पिटिशन. कॉम्पिटिशन बढ़ रहा है. यहाँ ग्रेटर की बात की हुई थी. ग्रेटर की जगह इन्होंने यूज़ किया हुआ इंक्रीज्ड. ठीक है. पैराफ्रेजिंग की होती है. सिनोनियम यूज़ किया हुआ. ग्रेटर की जगह इंक्रीज यू किया है. और एकेडमिक लर्निंग एंड स्कूल के बारे में आगे इन द स्कूल ऐसे बोला है. तो सेंटर वाला वर्ड जो हमारा है कॉम्पिटिशन. ग्रेटर के बाद एग्जैक्ट वर्ड कौन सा है? ग्रेटर इंक्रीज कॉम्पिटिशन. ये यहाँ आएगा कॉम्पिटिशन. My writing is not so good. I hope you can manage it. So next, international policies on children. International policies क्या है? It is difficult to find dash to support new. कौन सी चीज़ मुश्किल है new policies को support करने के लिए? So it is difficult to wide. Let's read out next one. International bodies like UN Nation, European Nation have begun to develop the policy with children right play. Consider the based on the Heather program and educational program. But they often lack का meaning होता है कमी. किस चीज़ की कमी है? इज द evidence based on the policies के evidence. It is difficult to find evidence. यहाँ आएगा एविडेंस क्योंकि उसने बोला कि एविडेंस की कमी है. सो इट मीन्स ये डिफ़िकल्ट है एविडेंस. ठीक है. लास्ट वन रिसर्चर नीड टू स्टडी द इम्पैक्ट ऑफ प्ले ऑन द रेस्ट ऑफ चाइल्ड. ठीक है. रिसर्चर को स्टडी करने की ज़रूरत है कि इम्पैक्ट क्या पड़ता है प्ले का ऑन द रेस्ट ऑफ चाइल्ड. चाइल्ड की बाकी क्या चीज़ होगी. बाकी रेस्ट मीन्स बाकी क्या चीज है. लेट्स रीड आउट.
The type of play was interesting, is child initiated, spontaneous and unpredictable, but as soon as you ask 5-year-old to play, then you as a researcher have interviewed and explained the Dr. Sarah Baker and want to know the long-term impact of the children. It's a real challenge. And let's move to further. Dr. Jenny Gibson agree to point out the step puzzle, how, why play is important have been looked at, and very little data means बहुत कम डाटा है वहाँ बोला हुआ उन्होंने. रिसर्च नीड टू स्टडी, अभी स्टडी करने की ज़रूरत है. तो यहाँ सेम मीनिंग हो गया कि डाटा अभी बहुत कम है. हैज़ इम्पैक्ट ऑन द चाइल्ड लेटर लाइफ, चाइल्ड की लेटर लाइफ, ठीक है. और यहाँ बोला है रेस्ट ऑफ चाइल्ड, रेस्ट मीन्स बाकी बची हुई चाइल्ड की लाइफ पर होगा. सो आंसर विल बी हियर लाइफ. लेटर क्यों नहीं आ सकता, लाइफ लेटर क्यों नहीं आ सकता, क्योंकि लेटर का मीनिंग होता है बाद वाली. तो यहाँ ऑलरेडी गिवन है रेस्ट ऑफ द लाइफ. सो आपको मीन बिफोर द ब्लैंक एंड आफ्टर द ब्लैंक आपको वर्ड को पहचानना होगा, उसके सिनोनियम जानने होंगे, तभी आप इस रीडिंग को कर सकते हो. आई होप यू हैव अंडरस्टूड ऑल द method to find the fill in the blanks answer, one word answer. I hope you have liked. If you like, click on the subscribe button and press the bell icon in order to get all the notification regarding IELTS exam. Thank you guys. Thank you.